तो आज हम आ गए हैं चित्तौड़ के फेमस Q.P.S. चिकन शोरमा के यहाँ पे। तो चलिए इनसे पूछते हैं कि इनके पास शोरमा में क्या क्या वैरायटी है। जैसे ये शोरमा तो रेडी है। नमस्ते भैया, अपने पास क्या क्या वैरायटी है? मेरे पास पिज़्ज़ा है, शोरमा है और बर्गर है। इसके अंदर भी अलग अलग वैरायटी होगी? नहीं, इसमें जैसे शोरमे के अंदर 2-3 वैरायटी है अभी अपने पास में, और पिज़्ज़ा के अंदर है 10 वैरायटी, और बर्गर के अंदर है 5 वैरायटी। अच्छा, तो जैसे ये अपना जो तैयार है ये क्या है? ये भी शोरमा है, ये इसको बोलते हैं शोरमा। अच्छा, चिकन शोरमा। तो ये कैसे कैसे बनता है? ये इसको पूरी रात मैरिनेट करना पड़ता है। अच्छा और पूरा इसके अंदर मसाले लगते हैं 15-20 तरीके के। अच्छा फिर ये पूरी रात इसके अंदर फ्रीज के अंदर रखना पड़ता है, डीप फ्रीज के अंदर। अच्छा फिर इसको सुबह लगाना पड़ता है, और इसके अंदर ये भट्टी है। अच्छा, ये इस तरीके से सीखे। तो ये मशीन भी अलग से आती होगी? हाँ भैया, ये सब दिल्ली से लाना पड़ा मुझे। अच्छा, तो आपके अलावा और कितनी शॉप है यहाँ पे? ये भैया चित्तौड़ में पहली बार है। अच्छा, ये उदयपुर के अंदर भी नहीं है, ना ही भीलवाड़ा के अंदर है। चित्तौड़ के अंदर पहली बार है। टेस्ट के कैसा है? बहुत बढ़िया है एकदम।
टेस्ट ठीक है? एकदम बढ़िया। और भी घर वर भी चाहिए तो पार्सल करा के ले जाना, पार्सल सुविधा भी उपलब्ध है एकदम।